इस तरह से भी किसी की मौत हो सकती है, मैंने कभी नहीं सोचा था। आज दोपहर को जब मैं और सत्यम छत पर गए तो हमने देखा हमारे ये दोनों मुर्गे लड़ने की कोशिश में थे। फिर सत्यम ने ये केज खोलकर हमारे इन वाले डक्स को भी बाहर छोड़ दिया और तभी मेरी नजर पड़ी इन बेबी डक्स पर जो इतनी दूर दूर घूम रहे थे, जबकि इन्हें पालने वाली इनकी माँ यहाँ खड़ी थी। तभी सत्यम ने मुझे कहा कि इनमें से एक बच्चा मिसिंग है। जब मैंने इनकी काउंटिंग की तो वाकई इनका एक साथी गायब था और तभी मेरी नजर पड़ी मुर्गी के पास पड़ी इस ट्रे पर, जिसके नीचे हमारा एक बेबी डक दब के मरा पड़ा था। और इसी बच्चे के लिए मुर्गी उस वक्त से यहाँ खड़ी थी। जिस ट्रे के नीचे ये बच्चा दब के मरा है वो ट्रे मैंने यहाँ रखी थी और शायद हवा से उड़कर ट्रे यहाँ गिरी और इसके नीचे ये बेचारा दबकर मर गया। तो इसे इसकी माँ से आखिरी बार मिलाकर बाहर दफना दिया और इन बाकी के बच्चों को मैंने अंदर बंद कर दिया।